बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब अपने घरों में खैरियत से होंगे और खुश होंगे। आज आपके साथ बहुत ही एक अच्छी सी रेमेडी शेयर करने लगी हूँ आपकी खांसी के लिए, आपकी बलगम के लिए। खुदा ना खास्ता अगर आपको खांसी बलगम वगैरह है तो ये बहुत ही आपके लिए मुफीद होने वाली है। ये रेमेडी बहुत ही अच्छी है और मेरी ये आजमाई हुई है। मुझे जब भी खांसी वगैरह हो तो मैं इसका इस्तेमाल ज़रूर करती हूँ, लेकिन मैंने इसकी कैंडीज़ तैयार की हैं ताकि आपको ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत ना हो और आप चीज़ें मिक्स करके इस्तेमाल करने के बजाय एक कैंडी लें और उसका इस्तेमाल करें तो आपकी खांसी इंशाल्लाह उसको बहुत ही रिलीफ़ मिलने वाला है। तो देख लेते हैं कि किन चीज़ों का इस्तेमाल किया है। यहाँ पे ले लिया है जी जैगरी यानी गुड़ 100 ग्राम मैंने ले लिया है, और ले लिया है जिंजर जूस, वो 3 टेबलस्पून मैंने जो है वो लिया है। उसको आप ग्रेट करें, कद्दूकश करें और इसका सारा जूस आपने निकाल लेना है 3 टेबलस्पून। और हाफ़ टी स्पून मैंने ले लिया है जी ब्लैक पेपर, और इसमें इस्तेमाल करेंगे जी हनी 1 टेबलस्पून हमने ले लिया है। आप जी इस क्या करना है, इन चीज़ों का इस्तेमाल हमने कैसे करना है। एक पैन ले लेंगे, उसको जी हमने फ्लेम ऑन किया है, ऊपर चढ़ा दिया है और उसमें डाल दिया है गुड़ को, और हाफ़ कप पानी डालना है आपने। हाफ़ कप पानी से ज़्यादा आपने नहीं डालना, इतना ही डालना है। हमने सारा गुड़ जो है वो मेल्ट करना है और इस मिक्सचर को हमने जी बनाना है स्टिक्की। सारा गुड़ हमने मेल्ट करना है इस मिक्सचर को स्टिक्की होने तक। फ्लेम हमने मीडियम रखना है, बहुत ज़्यादा फ्लेम करने की ज़रूरत नहीं। ये देखें गुड़ तकरीबन मेल्ट हो गया है, तो बाकी की चीज़ें हमने 1 बाय 1 इसमें डालते जाना है और मिक्स करते जाना है। सबसे पहले मैं इसमें डाल दूँगी जी हनी, फिर इसमें मैं डालूँगी काला नमक 2 चुटकी बस काफ़ी है, और डालूँगी ब्लैक पेपर, जिंजर जूस, और अच्छा सा आपने मिक्स करना है। बहुत अच्छा सा इसको हम मिक्स करेंगे और ये डेंस होता जाएगा, इसका सारा पानी जो है वो रिड्यूस हो जाएगा और ये स्टिकी होता जाएगा। तो बहुत ही बेहतरीन आपकी खांसी के लिए ये कैंडी तैयार हो रही है। इसका इस्तेमाल जब आप करेंगे तो इंशाल्लाह मुझे दुआओं में ज़रूर याद करेंगे, क्योंकि अब आपकी खांसी होने वाली है ख़त्म। तो ये मिक्सचर बहुत ही स्टिकी सा तैयार हो गया है। इसको थोड़ा सा हम करेंगे ठंडा और इसकी कैंडीज़ जो है वो हम बना लेंगे। एक पॉलीथीन लिया है और उस पर हमने स्पून की मदद से ये छोटे छोटे जो है इसके